सो आज अपने पास है ड्यूक 200, इसका टॉप एंड चेक करने वाले हैं आज कितना पर गियर जाती है। तो चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हुए, और ये नया वाला जो LCD देते हैं वो वाला है मीटर इसमें, तो चेक करते चलो। फर्स्ट गियर कर रहा हूँ, तो चलिए फर्स्ट गियर ये कितना जाती देखते हैं। 44, सेकेंड गियर 60, थर्ड गियर 78 और फोर्थ गियर ये जा रही है 99, फिफ्थ गियर 115 और ये सिक्स गियर 131, 2, 3, 4 में लिमिटर है। वन 134 में लिमिटर आया। कॉर्नरिंग में थोड़ा सा स्टेबिलिटी मेरे को नहीं लगा भाई, नहीं पता क्यों, बट ठीक है कोई नहीं। चेक करता हूँ ये सिक्स गियर कितना जाएगी। वन 131, 2, 3, 4, 134 बस, इसके बाद लिमिटर है। तो इसका टॉप एंड है 134, ख़राब नहीं है, लेकिन बहुत शॉर्ट गियरिंग है बेसिकली, बहुत जल्दी उड़ जाती है ये, तो मज़ा तो आया भाई। तो चलिए आज का व्लॉग यहीं एंड करता हूँ, फिर मिलता है नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, राइड सेफ एंड राइड हार्ड गाइज़।